दिन बार पढ़िए दिन बार पढ़िए और बात पाकिजी से किया जा रहा है, बात पाकिजी से ऐसा हिदायत कर रहा है तरफ सराफिल हजूर से, यानी कि जुरा अल्लाह की नजर में आ रहा है, जुरा अल्लाह का है। जिस राह में चलने से अल्लाह मिले, जिस राह में कायम रहने से अल्लाह का मुलाकात अगर हासिल होता हो तो पूरा जो है पाकिजी राह में आ रहा है, यानी कि उरा जो है पाक नजर में आ रहा है। और जिस राह में चलने से गुमराही अगर होता हो, कोई बात सुनने से गुमराही हासिल हो रहा हो, पूरा जो है शैतान का होता है, पूरा जो है शैतानी राह है। और जिस राह में जो है बात पाकिजी से हिदायत किया जा रहा हो, यानी कि बात पाकिजी इसरा में बात पाकिजगी से हिदायत किया जाता है, जैसे कि पाकिजगी बात प्राण शरीफ की बात
قرآن شریف کی آیتوں سے اگر ہدایت کیا جا رہا ہے اس کو کہا گیا ہے پاکیزگی بات, کیونکہ پاکیزگی بات انسانی نہیں ہوتا ہے, پاکیزگی بات جو ہے وہ رحمانی ہوتی ہے, کیونکہ رحمان کا ہر بات ہی تو پاک نظر میں آ رہا ہے اور درست بھی نظر میں آ رہا ہے, اور اس کا ہر بات میں جو ہے ہم لوگوں کو لیے جو ہے ہدایت کی نظر میں آ رہا ہے, ہاں اور راہ بھی نظر میں آ رہا ہے, راہ نظر میں آ رہا ہے, وہ بھی راہ کس کا؟ صراط الحمید کا, الحمدللہ, یعنی جو تعریف کیا گیا ہے, اور تعریف کیا گیا جو ہے وہ عرش میں جو ہے اللہ رب العالمین ہی نظر میں آ رہا ہے, اور کہہ رہے ہیں سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ اکبر, آمین اللہ آمین. بات پاکیزگی سے جو ہے اللہ جو ہے بندہ کو ہدایت کر رہا ہے, بات پاکیزگی ہی سے اللہ بندہ کو ہدایت کر رہا ہے, اور بات پاکیزگی ہی سے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنی امتوں کو ہدایت کر رہے ہیں, وہ بات پاکیزگی ہی ہے, وہ بات جو ہے پاکیزگی ہی ہے جو پیر مرشد جو ہے اپنے مریدوں کو ہدایت کر رہے ہیں. جب ایک صادق پیر مرشد تک جب پہنچیے گا جی, جب ایک کامل پیر مرشد کے حجرہ شریف میں جب آئیے گا, جیسے کہ بتا دیں آپ لوگوں کو کہ تمام صادقوں میں ایک صادق فرما کر مرید نظر میں آ رہا ہے, جیسے کہ تمام صادقوں میں ایک صادق پیر مرشد جو ہے مرشد حمید فرما کر مرید بھی نظر میں آ رہا ہے, ایسے ایسے پیر مرشد کے دربار میں جب پہنچیے گا تو پھر مرشد کا بات نہیں سنیے گا بلکہ بات پاکیزگی سنیے گا, پھر مرشد اپنا بات نہیں کہیں گے, اپنا تعریف یا اپنا ہم یا اپنا بڑائی آپ لوگوں کے سامنے نہیں رکھیں گے, بلکہ بات پاکیزگی کا ہدایت کریں گے, اور بات پاکیزگی کیا پھر مرشد لوگ یہ ہدایت کرتے ہیں کہ مریدوں کے سامنے جو ہے مریدوں کے سامنے جو ہے قرآن شریف کی آیتیں پڑھتے ہیں, اور قرآن کی آیت پڑھنا یعنی کہ اللہ کا بات, جو بات اللہ کا ہے, جو بات اللہ کرتا ہے جی وہ بات, اسی لیے صالح بن مرشد لوگ جو ہے اپنا تعریف اپنا بڑائی نہ کر کر کے جو ہے اپنے حجرہ شریف میں جو ہے بات پاکیزگی کی ہدایت کر رہے ہیں, جو بات پاکیزگی کا ہے یعنی کہ پاک, جو سب سے پاک قرآن شریف ہی نظر میں آ رہا ہے, قرآن کے ایک ایک آیت کو دیکھ لیجیے, قرآن کے ایک ایک آیت کو دیکھ لیجیے, جو ایک ایک آیت جو ہے قرآن کا جو ہے ایک ایک جو ہے قرآن کا یہ جبر جو دیکھ لیجیے جو بالکل پاک نظر میں آ رہا ہے, اسی لیے سالس بن مسلم کو پسند کیے کہ بات اپنا نہ بول کر کے کہ قرآن شریف کا ہی بات بولا جائے, یعنی کہ قرآن کا بات مانے, قرآن شریف کا بات مانے, اللہ کا بات, جو بالکل پاک نظر میں آ رہا ہے, جو بالکل درست نظر میں آ رہا ہے, بالکل حق نظر میں آ رہا ہے,
अगर कोई कुरान सुनता है अपने पीर मुर्शिद के मुंह से तो बेशक उसका दिल जो है दुनिया से लेकर आखिरत तक जो है रोशन रखने वाला है। दिल को अगर रोशन रखना है तो सारी पीर मुर्शिद के मुंह से जो है कुरान सुनने पड़ा। तो कुरान एक ऐसा पाक किताब है, कुरान एक ऐसा पाक किताब नजर में आ रहा है जिसके सुनने से जो है दिल से जो है बुराई दूर हो जाता है और दिल जो है भलाई की तरफ चला आता है और रोशनी की तरफ चला आता है और दिल जो है रोशन हो जाता है। इसीलिए सालिक पीर मुर्शिद लोग जो है कुरान पढ़ना पसंद किए, सालिक पीर मुर्शिद लोग जो है कुरान पढ़ना पसंद किए और कुरान से जो है पाक हिदायत करना पसंद किए। इसीलिए कुरान से जो है पाकिजगी हिदायत करना, पाकिजगी हिदायत करना और पाकिजगी बात को कुरान से जो है अपने मुरीदों को सुनाना जो सादिक बिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हुजरा शरीफ है उस हुजरा शरीफ ने भी जो है यही बात पाकिजगी से हिदायत किया, उनका भी हुजरा शरीफ में जो है यही बात पाकिजगी से हिदायत हुआ और अपने मिंबर शरीफ में आप आए और आकर के बात पाकिजगी से ही हिदायत। रसूल पाक अपने मिंबर शरीफ में जब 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 आए तो बात पाकिजगी से ही हिदायत किया। इसलिए साबित पीर मुर्शिद लोग जो है वारसुल नबी लोग जो है सूफिया कराम लोग जो है बुजुर्गान दीन लोग भी पसंद कर लिए नबी को देखते हुए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हुए उन लोग भी पसंद कर लिए कि ना इस गुजरात शरीफ में जो है बात पाकिस्तानी से ही ग्रहण करना है क्योंकि हमारा नबी किया वाहो दुए और हिदायत करता है तरफ तो काफी जोगी से है मोहम्मद और हिदायत करता है तरफ तो काफी जोगी से वो दुए रामीद वो दुए और हिदायत करता है तरफ सिरात हमीद की है मोहम्मद और हिदायत करता है तरफ सिरात हमीद की। सिरात हमीद का राज जो है वो अल्लाह का राज जो अल्लाह खुद हिदायत कर रहा है अपना राह, अल्लाह खुद हिदायत कर रहा है जी। राकिद हमीद का राह मैंने तारीफ किया जी और उस राह का जो है हिदायत अल्लाह खुद कर रहा है, अब उस राह में चलने होगा जी। जब अल्लाह हिदायत कर रहा है उस राह का तो आपको उस राह में चलने होगा। अगर आप उस राह में चलते हैं तो आप हिदायत वाला है और उस राह से अगर जुदा है तो आप गुमराह है, यानी कि आप गुमराही में हैं। अब उस राह में चलने होगा क्योंकि हमारा रब हमारा माबूद सिरात हमीद का हमको हिदायत कर रहा है। अगर अपना रब का बात नहीं सुनते हैं तो नाफरमान है, अगर हम अपना रब का बात नहीं सुनते हैं तो हम नाफरमान हैं।
और अपने रब का बात अगर हम सुन रहे हैं, अगर मान रहे हैं और मानते हुए सिरातुल हमीद के राह में अगर हम चल रहे हैं तो हम जो है रब का फरमा बरदार बन जाने जाएंगे। तो ना फरमान है क्यों, ना फरमानी भरा हुआ। और अब कब मान लिए तो सिर्फ बंदा फरमा बरदार नहीं। अगर रब का बात अगर कोई मान ले वो बंदा फरमा बरदार सिर्फ नहीं बल्कि वो बंदा जो है ईमान वाला भी, क्योंकि अपने रब को मान लिया है, कबूल कर लिया है, अपने रब का बात को इंकार नहीं कर रहा बल्कि वो मानने वाला में से है। जब अल्लाह जब हिदायत कर रहा है सिरातुल हमीद कर रहा था तो उस राह में चलने को होगा जी, उस राह में चलने होगा नहीं होगा। और राह कहां है, सिरातुल हमीद का राह कहां नजर में आ रहा है, सिरातुल हमीद का राह जो है कहां नजर में आ रहा है, आपका घर में, आपका मोहल्ला में, कि आपका जिला में, कहां नजर में आ रहा है, ना आपका घर में उड़ा नजर में आ रहा है, ना जो है आपका जिला जवान में उड़ा नजर में आ रहा है, नहीं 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 नजर में आ रहा है, वो राह जो है मोहम्मद के हुजरा शरीफ में नजर में आ रहा है। और बात मोहम्मद वसल्लम के हुजरा शरीफ के, वो राह जो है वारिसु नबियों के हुजरा शरीफ में नजर में आ रहा है, वारसुल नबी के जो हुजरा शरीफ है वहां उड़ा चलने आ रहा है। अगर आप समझ रहे हैं कि आपका मोहल्ला में उड़ा है तो गलत समझ रहे हैं आप। मोहल्ला में जो है आपका, आपका मोहल्ला में जो राह नजर में आ रहा है वो आपका मोहल्ला का राह नजर में आ रहा है, आपका घर में जो राह नजर में आ रहा है उस राह से आप अपना घर पहुंचिए, वो आपका घर का राह दिखला रहा है। और चांदी पीर मुर्शिद के हुजरा शरीफ में जो राह नजर में आ रहा है वो राह जो है ना आपका मोहल्ला को दिखला रहा है, ना आपको घर को दिखला रहा है, बल्कि वो राह जो है वो अल्लाह को दिखला रहा है। और कह रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह बिल्कुल हुजरा शरीफ में पहुंच जाइए, बेशक
मोहम्मद रसूलुल्लाह का राह को पा जाएंगे। और जब मोहम्मद रसूलुल्लाह का राह जब मिल जाएगा तो खुद ब खुद आपको जो है सिरातिल हमीद का राह मिल जाएगा, और उस सिरातिल हमीद के राह में जो है अल्लाह मिल जाने वाला है। बल्कि शुरुआत उस सिरातिल हमीद के राह में पहुंचने के लिए मुर्शिद के हुजरा शरीफ से ही करने होगा। एक सालिक भी मुर्शिद ही है जो आपको उस राह तक पहुंचा सकता है, और कोई नहीं सकेगा, किसी का ताकत नहीं है पहुंचाने। क्योंकि सिरातिल हमीद हो रहा है कि उस राह में जो है अगर अल्लाह हाजिर है तो बंदा भी हाजिर है, अगर नबी हाजिर है तो उसका उम्मत भी हाजिर है, और फिर मुर्शिद हाजिर है तो मुरीद भी हाजिर है। सिरातिल हमीद का उराह है, क्योंकि उराह जो है बगैर रहबर का है ये नहीं है, बगैर रहबर का है ये नहीं है, बगैर रहबर का नहीं है। क्योंकि फिर मुर्शिद इसलिए उस राह पर हाजिर है, क्योंकि फिर मुर्शिद उस राह पर इसलिए हाजिर है तमाम उम्मत जो है अल्लाह तक पहुंच सके, कि अल्लाह को देख सके और अल्लाह को दीदार कर सके। और सिरातिल हमीद का ही एक राह है, सिरातिल हमीद का ही एक राह है जहां आसानी के साथ जो है बंदा जो है रब को देख रहा है और मुलाकात को पा रहा है, और उम्मत जो है नबी को देख रहा है नबी के मुलाकात को पा रहा है, और जो है मुरीद जो है मुर्शिद को देख रहा है और मुर्शिद का मुलाकात को पा रहा है, और कह रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। और दूसरा कोई राह नजर में नहीं आ रहा है जहां सामना सामने मुलाकात हो जाए, ये भी एक राह है जो अल्लाह बयान कर दिया है बात पाकिजगी से, और इसीलिए अल्लाह बात पाकिजगी से बयान किया है क्योंकि उस राह में अल्लाह खुद हाजिर है और अपना नबी को भी हाजिर रखा है, यहां तक कि अपना दोस्तों को भी हाजिर रखा है, उस राह में सब हाजिर। और उस राह के हिदायत अगर कोई पाना चाहता हो तो बेशक उस आलिफ की मुर्शिद के दामन पकड़ लिया, क्योंकि बगैर मुर्शिद का उसको राह मिलेगा चाहे जितना उसको जिसका नहीं, वो माथा पटक ले आता उसको एक मुर्शिद रहबर पकड़ नहीं होगा, उसको एक मुर्शिद रहबर पकड़ नहीं होगा, क्योंकि बगैर मुर्शिद रहबर पकड़े हुए उसको कुछ हासिल हो ही नहीं सकता है। क्योंकि दुनिया जो है दुनिया एक ऐसा मुकाम है जो दुनिया दिखाता है, उसे दुनिया में उसे सिर्फ आपको दुनिया देख लाएगा, और राह तरीकत का मुकाम एक ऐसा नजर में आ रहा है जो राह तरीकत का फिर मुस्लिम लोग जो है दुनिया नहीं दिखला रहे हैं बल्कि मोहम्मद की पहचान को देखा जा रहा है। और जहां एक बात जान कर रखिएगा, जहां मोहम्मद की पहचान हाजिर हो मौजूद हो उसी जगह में अल्लाह का पहचान और मुलाकात दोनों ही हाजिर, दोनों ही हाजिर। सर सिरातिल हमीद का जो राह नजर में आ रहा है इस राह में तो चल नहीं होगा, हर हाल में चलने होगा, और इस राह में चलने के लिए एक सालिक बिन मुर्शिद की जरूरत है, एक सालिक बिन मुर्शिद को पकड़िए, क्योंकि एक सालिक बिन मुर्शिद ही जो है आपको बात पाकिजगी से हिदायत करने वाले हैं। और इधर उधर जाना पाया जाइएगा तो बात पाकिजगी से हिदायत नहीं पाइएगा, और जहना बाया अगर नहीं जाइएगा नहीं देखिएगा, सिर्फ अपने पीर मुर्शिद को अगर देखते हैं आप तो ये जान लीजिए आपका पीर मुर्शिद जो है आपको आखिरत के दिन तक जो है बात पाकिजगी से हिदायत करने वाले। क्योंकि इधर उधर का बात सुनने वाले
वो शैतान के दोस्त थे। शैतान के दोस्त होते हैं और जो लोग सिर्फ अपने पीर मुर्शिद के बात सुनते हैं और किसी का नहीं, कि जमीन आसमान क्या कह रहा है, चांद सूरज क्या कह रहा है, उससे कोई मतलब नहीं है उसको। है चांद रोशनी दे रहा ठीक है, रोशन कर रहा ठीक है, सूरज जो है उजाला कर रहा है, गर्मी दे रहा है ठीक है, कोई बात नहीं है। क्योंकि उसको मतलब जो है बात अपना पीर मुर्शिद के ही से है। और जिस मुर्शिद का बात अगर पीर मुर्शिद के साथ हो और पीर मुर्शिद के से हो और मुर्शिद अगर सिर्फ पीर मुर्शिद के बात के ही सुने और गौर फिक्र करे और सिर्फ जो है अपने पीर मुर्शिद को ही देखे, तो उसको जो है बड़ा से बड़ा शैतान बहका नहीं पाएगा। बड़का शैतान भी बहकाने पाई, क्योंकि वो अपना पीर मुर्शिद के बात सुनने वाला है। वो अपना पीर मुर्शिद के बात सुनने वाला है और जो मुरीद अपना पीर मुर्शिद के बात सुनता है वो मुरीद ये जाने ये खबर रखे कि हाँ, और उसको ये मालूम भी होना भी चाहिए कि उसको अपना जब अपना पीर मुर्शिद का सिर्फ बात को सुन रहा है और कुछ देख नहीं रहा है ठीक है, तो उसका मुर्शिद जो है उसको बात पाती लिए से ही हिदायत कर रहा है। वो अपना पीर मुर्शिद के नजदीक से जो है बात पाती लिए से ही हिदायत पा रहा है। क्योंकि उसको जो है उसका पीर मुर्शिद हिदायत करने वाला है, कोई और नहीं। उसको जो है उसका पीर मुर्शिद जो है उसको दिखलाने वाला है, कोई और दिखलाने वाला नहीं। एक बार जान के रखिएगा, जब पीर मुर्शिद जब दिखलाता है तो आपको जो है मोहम्मद का पहचान नजर में आता है। जब आपका पीर मुर्शिद जब आपको दिखलाए तो आपको जो है मोहम्मद का पहचान नजर में आएगा। और जब इधर उधर के लोग जब आपको दिखा रहे हैं तो समझ लीजिएगा कि वो जो है हमको दुनिया दिखला रहा है और दिखला करके हमको गुमराह कर रहा है। वो आपको गुमराह कर रहा है, दुनिया को दिखला रहा है उसको आपको, और दिखला करके आपको गुमराह कर रहा है, आपको आपका मुर्शिद से जुदा कर रहा है। सबसे पहले वो आपको आपका पीर मुर्शिद से जुदा करेगा, उसके बाद जो है आपको आपका नबी से जुदा कर देगा, उसके बाद जो है आपका अल्लाह से जुदा कर देगा। जब एक इंसान जब एक औली अल्लाह के नजदीक जब आता है जी, तो वो तो औली अल्लाह के नजदीक तो हो ही जाता है आने से, औली अल्लाह के नजदीक तो वो हो ही जाता है। उसके बाद जो है वो जो है नबी का भी नजदीक होता है, अपना रब का भी नजदीक हो जाता है। ऐसे जानते हैं उस और अल्लाह के मुंह से जो है वो कुरान के आयत को सुनकर के वो जो है उस वली के सुफैल अल्लाह का नजदीक हो जाता है और अल्लाह को खुद अपना नजदीक कर लेता है, अल्लाह नजदीक कर भी लेता है। क्योंकि वो अल्लाह के दोस्त नजदीक आया है और आकर के जो है वो बात पाकिजगी से वो हिदायत को हासिल कर रहा है। और बात पाकिजगी से हिदायत को हासिल करना क्या है, सबसे बड़ा बात तो ये है कि सिर्फ अपने पीर मुर्शिद का कहा हुआ सुनने होगा और अपने पीर मुर्शिद का कहा हुआ भी मानने होगा, और दूसरा किसी का कहा हुआ मानना नहीं चलेगा, सुनना भी नहीं चलेगा, सुनना तक कवारा नहीं होना चाहिए। सवाल अपना मुर्शिद का किसी और का जो है सुनना
गवारा नहीं होना चाहिए। अगर वो सुनता है किसी और का, सिवाय अपना पीर मुर्शिद को छोड़ करके किसी और के बाप अगर कोई भी मुरीद अगर सुन रहा है, तो ये जान ले कि वो मुरीद जो है बाप पाकिजगी से हिदायत को हासिल नहीं कर पा रहा। आप रहा कि बाप पाकिजगी से हिदायत नहीं कर पा रहा, और बाप पाकिजगी से वही मुरीद हिदायत को हासिल करता है कि जो मुरीद सिर्फ अपना पीर मुर्शिद का ही कहा सुन रहा है और मान रहा है और कह रहे हैं सुभान अल्लाह अगर पीर मुर्शिद को पकड़ रहे हैं आप, अगर पीर मुर्शिद के दामन को अगर पकड़ लिए हैं, मुरीद हो गए हैं, अपने पीर मुर्शिद को खबर मान लिए हैं और पीर मुर्शिद का कहा हुआ मान रहे हैं, बताए हुए पर चल रहे हैं, तो आपको जो है बेशक जो है बात पाकिस्तान से जो है हिदायत मिल ही जाएगी, दुनिया भी मिल जाएगा बात पाकिस्तान की हिदायत से, और आखिर को भी जो है आपको जो है आपका पीर मुर्शिद जब आप अपने पीर मुर्शिद के साथ जब हाजिर होइएगा तो बात पाकिस्तान से ही हिदायत किया जाएगा। दूसरा ये जो है दुनिया ही में जो है अपने पीर मुर्शिद का दामन मजबूती के साथ पकड़ लेना होगा, मजबूती के साथ पीर मुर्शिद का दामन पकड़ लेना होगा, मजबूती के साथ पीर मुर्शिद का दामन को थाम लेना होगा। अगर बात पाकिजगी के बात पाकिजगी से हिदायत अगर चाहते हैं, बात पाकिजगी से अगर हिदायत अगर हासिल करना चाहते हैं, वो भी शराफिल हमीद का शराफिल हमीद का यानी कि राह जो है तारीफ की ओर होगा, जिस राह में जो है आपको तारीफ किया गया हो अल्लाह का, उस राह का हिदायत जो है आपको आपको पीर मुर्शिद ही दे सकता है, कोई और नहीं देगा, किसी और को ताकत नहीं है देने का, क्योंकि दुनिया का मजलिस में यह है दुनिया के जो मजलिस है उस मजलिस में जाइए, क्योंकि सवाल इस बात का है कि दुनिया में भी तो मजलिस कायम है, क्यों नहीं हिदायत वहां से मिल सकता है। इसलिए दुनिया का मजलिस में हिदायत नहीं मिल सकता है बात पाकिजगी से, और सिराफिल हमीद का राह जो है दुनिया का मजलिस में इसलिए नहीं मिलता है क्योंकि दुनिया का जो मजलिस है उस मजलिस में जो लोग जा रहे हैं वो लोग जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है इंसान देख रहे हैं, और राह तरीकत का जो राह तरीकत का जो सालिफ पीर मुर्शिदों का जो मजलिस है राह तरीकत का मंजिल में, दुनिया का मंजिल नहीं राह तरीकत का मंजिल का हम बात कर रहे हैं, राह तरीकत का मंजिल में जो पीर मुर्शिद का जो मजलिस है
उस मजलिस में आने जो लोग आने वाले नजर में आ रहे हैं और आकर के उस मजलिस में जो लोग बैठने वाले नजर में आ रहे हैं, उस मजलिस को जो लोग सुनने वाले नजर में आ रहे हैं जी, वो लोग जो है मोहम्मद को इंसान नहीं देखते हैं बल्कि वो लोग मोहम्मद को रहमान देखते हैं। उस मिंबर का ताकत नहीं है बयान करने का, क्योंकि अल्लाह वो ताकत वो कुव्वत वो सलाहियत उसको दिया ही नहीं है, तो करेगा कहां से? वो ताकत वो कुव्वत वो सलाहियत तो अल्लाह जो है अपने वलियों के अंदर डाल करके रख दिया है, इसीलिए अल्लाह का वली लोग अपने मिंबर में आ रहे हैं और शान से कह रहे हैं कि मोहम्मद इंसान बसर नजर में नहीं आ रहे हैं बल्कि मोहम्मद जो है राह तरीकत का मंजिल में जो है रहमान ही नजर में आ रहा है। सलाहियत अल्लाह साले ने मुर्शिदों को दिया, सबको नहीं दिया, तो कहां से? दुनिया के मजलिस में जो है बात बाकी से आप हिदायत पा जाइए, कहां से पाइएगा? नहीं पा पाइए, नहीं पाइए। एक सालिक की मुस्लिमी का मजलिस है कि जहां पर जो है एक सालिक की मुस्लिम का ही मजलिस है, कैसा नजर में आ रहा है कि जहां पर जो है कि बंदा के ऊपर तो अल्लाह को रौफुर रहीम होना ये तो बिल्कुल हक है, इसको तो नाहक कोई बोल ही नहीं सकता है, नाहक जो बोलेगा वो तो काफिर है, मुनाफिक है। जहां पर मोमिनों को ऊपर जो है रौफुर रहीम नजर आ रहा है, हुजरा शरीफ नहीं है क्या, जहां जितना ज्यादा से ज्यादा आइएगा बात बात उसकी से हिदायत पाइएगा, और जितना ज्यादा दूर रहिएगा कम आइएगा बात पास, इतना जान के रखिए कि बात पास उसकी से हिदायत से जो है आप लोग उतना महरूम हो गए नहीं पाइएगा, जो जितना ज्यादा आएगा वक्त तो निकाल करके, हाँ एक बात है दुनिया तो वक्त देगा, वो अपना काम में बोलिए या अपना चमक रमक में बोलिए वो अपना फंसाएगा पसंद करेगा, वक्त आपको निकालने होगा, वक्त जो है आपको निकालने होगा, और जितना वक्त निकाल करके आप अपने पीर मुर्शिद के हुजरा शरीफ में हाजिर होइएगा, फिर हुजरा शरीफ में हाजिर होने से भी नहीं होगा, अपने पीर मुर्शिद के नजदीक भी रखिएगा, जिस मुरीद के सामने उसका मुस्तिद की सूरत आ गया शैतान जो है उससे कोसों दूर जाएगा, और जिस मुरीद के सामने उसका पीर मुर्शिद का सूरत नहीं आ रहा समझ लीजिएगा कि शैतान उसका इल्म उसको हराने का भी तरीका है कि अपने पीर मुर्शिद का वो सूरत मुबारक जो है दिल से याद करें, नहीं तो मराका मुआयना मुशाहदा में जो है अपने पीर मुर्शिद को जो है वो हाजिर करें, और करके अपने पीर मुर्शिद का चेहरा मुबारक को दे तो उसका दिल ईमान जो है बच जाएगा, तो उसको
यह तो मुश्किल है। गुजार करना छोड़ दिया, सरकार पहुंच गया, सर जन्नत में रह रहा है, बनाओ उसको तो आया। जुनेद गुदारी से पूछे तो बोले तो हम दुनिया ही में जब जन्नत हमको मिल गया है, जन्नत में जब रह रहे हैं, जन्नत को जब देख रहे हैं हम, और जन्नत का मेवा हम खा रहे हैं, फल खा रहे हैं, तो आपसे कुछ हमको जरूरत है ना। तो जुनेद गुदारी रहमतुल्लाह अलैह बोले आपकी बात, जब हमारा सुनत को याद करोगे और लाहौल पढ़ोगे तीन बार, तो ठीक है आपका हुक्म है, हम आपका मुरीद है, तो मानना ही है हमको। जब जन्नत में जब वो किया तो याद आया कि हमारा पीर मुर्शिद कौन को कहे, मुझे अपना पीर मुर्शिद का सूरत मुबारक को याद किया, यानी कि जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह कर करके जब लाहौल जब पढ़ रहा है, अब पढ़ने के बाद जब आंख जब खोल रहा है तो देख रहा है वो जन्नत में आते हैं, वो एक फलाड़ में पड़ा हुआ है, एक कचरा जगह में जो है, एक गंदगी की जगह में पड़ा हुआ है, क्योंकि जब लाहौर आया और लाहौर के साथ साथ जब जुनेद बगदादी को जब सूरज जब आया तो शैतान जो उसको बनौटी जन्नत दिखला रहा था दुनिया में भागा उछल कर, क्योंकि जब एक मुरीद के पास जब उसका पीर मुर्शिद पे जब सूरज जब वो याद करता है, जब पीर मुर्शिद का सूरज जब आता है तो उसका पीर मुर्शिद भी हाजिर हो जाता है। शैतान जब भागा तो घर में गिरा, गंदगी में कचरा में गिरा हुआ है, वो घबरा कर उठा, वहां से निकला, नहाया धोया, जो जुनेद बगदादी हुजरा शरीफ में जब पहुंचा तो सब जुनेद बगदादी बोले कि तुम शैतान का वस्वसा था, इसीलिए तू जन्नत में जो है दुनिया के जन्नत दुनिया के मुकाम में तू जन्नत दुनिया के मुकाम में तू जन्नत में जो है जन्नत पा रहा था, जन्नत देख रहा था। तब तुझे दुर्गादी कहे तब तुझे दुर्गादी अपने मुरीदों को क्या मुरीद जुनेद बगदादी कह रहे हैं कि आए मुरीद जन्नत जो है जो मुरीद जितना अपना पीर मुर्शिद के हुजरा शरीफ में आकर के वो मुरीद जो है उतना ही बात पाकीजगी से हिदायत पा और सराफिल हमीद के राह में जो है वो उतना ज्यादा से ज्यादा उछलने वाला हो, ज्यादा से ज्यादा उछलने वाला होगा, जो जितना ज्यादा जो है अपने पीर मुर्शिद के सामने हाजिर होगा, वो अपने पीर मुर्शिद के मुंह से जो है बात पाकी जी का बात पाकी जी से जो है ज्यादा उछलने वाला होगा। तो फिर पढ़ेगा तबे Thank you.
उसे अल्लाह का जो हुक्म है वो बंदा के लिए इबादत है। अल्लाह का हुक्म बंदा के लिए इबादत है। नबी का हुक्म जो है उम्मत के लिए इबादत है, और फिर मुस्लिम का हुक्म जो है मुरीदों का इबादत में जाना है। फिर मुस्लिम को पहचानने होगा, वो खुद ब खुद जो है मुस्लिम के पीछे पीछे जो है उछलने वाला हो, और पढ़ने वाले हो जाएंगे दुनिया ही देखने में रहेंगे, वो तो अल्लाह के अल्लाह के रसूल को अल्लाह के वली को जो है नहीं देखा, नहीं पहचाना। वो मनकाना विवाह यही आमा, वो मनकाना विवाह यही आमा जो कोई है बीच इस दुनिया में अंधा, किस चीज का अंधा, किस चीज के अंधा है? अल्लाह को देखने से अंधा, अल्लाह के वली को देखने से अंधा, जो अंधा है जो दुनिया में देख नहीं देख के भी देखना नहीं चाह रहा, जो देख नहीं रहा या अपना पीर मुर्शिद को सुन नहीं रहा है, लोग कहेंगे तो हमारा तो आप है तो अंधा आए नहीं, और अंधा हो तो हो उसको अल्लाह कहा है। वो मरकान अबिहा यही आमा जो कोई के बीच इस दुनिया में अंधा रहा है, किसको जानते हैं कि जिसका सामने कहा वो मरकान अबिहा यही आमा जो कोई के बीच इस अंधा है, वो आखिर तक अंधा रह जाएगा, नहीं पहचान पाएगा। इसीलिए अल्लाह कहा मालूम है, एक बात अल्लाह और कहा जो लोग का आंख है इसको अल्लाह कहा कि इबरत पकड़ो, आंख वाला को अल्लाह कहा कि इबरत पकड़ो, तुम्हारा सामने तुम्हारा रब मौजूद है तुम उस रब से जो है इबरत पकड़ो, तुम्हारा सामने तुम्हारा नबी मौजूद है उस नबी से तुम इबरत पकड़ो, तुम्हारा सामने जो है हाजिर मौजूद है तुम उस मुर्शिद को देखो और देख के अपने आंख से जो है इबरत पकड़ो। अल्लाह कहा आंख वाले इबरत पकड़ो, अंधे मत बन जाओ आंख लेते हुए। पातावे रूयाऊलीसार पातावे रूयाऊलीसार बस इबरत पकड़ो, बस आ जाओ
आखिरत में भी आंख रख करके नजर बिल्कुल देखने में हो। ये दुनिया है, इसी दुनिया में आपको अपना फिर मुश्किल के गुजरा शरीफ में पहुंचने भी होगा, मुश्किल की अतात पहली भी करने होगा और कर करके जो है अपने फिर मुर्शिद हमीद फरवा का मरी को जो है देखने भी होगा और पहचान लेने भी होगा। तो आखिरत में आप पहचाने ना पहचाने, आखिरत में आप पहचाने ना पहचाने आपका मुंह कर देगा। आप सोचते रह जाइएगा अपना पीर मुर्शिद को अपाई, इससे पहले आपका पीर मुर्शिद आपका दुनिया में आप पुकारे, दुनिया में आप पुकार रहे हैं। दुनिया के मुकाम थे हाथ बांध करके, सब बांध करके जो है आप पुकार रहे हैं कि आप प्रवाह का अमृत सामने वाले और हसर के मैदान में आपका पीर मुर्शिद पुकारने वाले हैं। जिसका लिए आपको ज्यादा से ज्यादा वक्त दुनिया से निकालने होगा। और निकाल करके जो है अपने पीर मुर्शिद से जो है मुंह से जो है बात पाती जी का जो हिदायत है, जो पीर मुर्शिद जो है कुरान मजीद से कुरान शरीफ के आयतों से जो हिदायत कर रहे हैं बात पाती जी का, वो हिदायत को जो है हासिल कर लेने होगा। आप दुनिया में हासिल कीजिएगा और आपको जो है आखिरत में हासिल हो जाने वाला। आप दुनिया में दूर भागिएगा, आखिरत में ढूंढ के नहीं पाइएगा प्रतिदिन। ढूंढ के नहीं पाइएगा। दुनिया के मकाम में जितना मजबूती के साथ आप अपने पीर मुर्शिद को याद कीजिएगा और पीर मुर्शिद के मुंह से जो है बात पाकि जी का हिदायत को जो है हासिल कीजिएगा, उतना आसानी के साथ जो है आखिरत में का पीर मुर्शिद को पाने वाले हो जाएंगे। ज्ञानी का फरवा का हमरी को पाने वाले हो, मुर्शिद हमीद फरवा का हमरी को पा जाने वाले हो। अपने फिर मुर्शिद को पाने वाले होइए, वही मिलेंगे आपको फिर मुर्शिद। भाई जो समीर अहमदुल्ला कहे जानते हैं कहा कहे भाई जो समीर अहमदुल्ला कि हम अपना आशियाना जो है जहन्नम के सामने बनाए, तो मुरीद पूछे कि क्यों, मुरीद पूछे तो हजूर क्यों, तो भाई जी बता मेरा मत कहा रहे कहे कि तुम लोग हमारा मारने वाले हो, इसीलिए हम जहन्नम के सामने जो है अपना आशियाना को बनाएंगे, यानी कि घर जब जन्नत जो है जब जलाने के लिए आएगा, तो जब बाहर जब आएगा जब जलाने के लिए जब निकलेगा उसे, तो जला के राख करने वाला होगा जब वो जैसे ही हमसे मुलाकात करेगा, तो एक बार जान के रखिएगा भाई मुस्तमिर मतदार है का जो घर है जो आशियाना है उसी घर में जो है
परवा का भरी भी मिलने वाले क्योंकि इसलिए कि वो अपना जमाने के बायजीत है और परवा का मरी जो है इस जमाने का बायजीत है, इसलिए कह रहे हैं। इसमें शख्स हुआ मत कीजिएगा, हम उन बिल्कुल घर के घर नहीं जाएंगे, बता दे रहे हैं। राजीव गोस्वामी 450 फीट मुस्लिम कम हुई थी तब जाकर के राजीव गए। और उनसे मुरीद हुए, उनका दास तहरीर किए। नूह अलैहि सलाम के जमाना में थे, उनके मुरीद हुए, उनका दास तहरीर किए। इब्राहिम अलैहि सलाम के जमाना में थे, उनसे मुरीद हुए, दास तहरीर किए। इस्माइल के जमाना में थे, उनसे मुरीद हुए, उनका दास तहरीर किए। परवा का मरी जो है हर अंबिया के नजदीक हाजिर हुए और हाजिर होकर के उनसे जो है मुरीद भी हुए, उनका दास तहरीर भी किए। जैसे बाजिद स्वामी रहमतुल्लाह अलैह 450 फीट मुस्लिम का मुरीद हुए, वो दिल्ली जो है परवा का अमरी जो है तमाम अंबिया लोग